खांसी रुक नहीं रही, रात भर नींद खराब। सूखी खांसी और एलर्जी में फेंसिडिल डीएक्स देता है राहत। इसमें होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन जो खांसी को दबाने के लिए काम करता है, और क्लोरोफेनामाइन जो छींक, नाक बहना और एलर्जी में आराम देता है। रात की खांसी, गले की खराश और सर्दी एलर्जी में असरदार है, लेकिन ध्यान रहे इस सिरप से हल्की सी नींद आ सकती है। शराब और गाड़ी चलाने से परहेज करें, और यह मेडिसिन डॉक्टर की सलाह से ही लें। बिना डॉक्टर के सलाह की कोई भी मेडिसिन ना लें। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।